हेलो हेलो एवरीवन, आप लोग कैसे हैं? होप करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। और इस समय यहाँ पर कानपुर में तो बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, और आपके यहाँ बारिश हो रही है कि नहीं ज़रूर बताइएगा। और मेरे यहाँ तो बहुत अच्छा मौसम हो गया। इस समय वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिलता है, क्योंकि मैं स्कूल चली जाती हूँ और जब आती हूँ तब तक बारिश हो रही होती है, तो मैं कहीं नहीं जा पाती हूँ। तो मेरे चैनल को जो भी वॉच कर रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर ज़रूर करिए, क्योंकि मैं कुछ ना कुछ एंटरटेनमेंट वाले वीडियो बनाती रहती हूँ, आप तक पहुँचाती रहती हूँ। और आपको अच्छा लग रहा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बाय बाय।